ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी यम्मी, कितनी डिलीशियस, कितनी लजीज मैक्रोनी बनकर हमारी तैयार हो गई है। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल अमिता की किचन से। आज फ्रेंड्स मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मैक्रोनी की रेसिपी। मैक्रोनी में हम थोड़ा सा चीज़ी फ्लेवर देंगे जो कि हमारी मैक्रोनी का स्वाद बढ़ा देगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं मैक्रोनी। मैक्रोनी बनाने के लिए हमें चाहिए 1 कप मैक्रोनी। इसके बाद में हम लेंगे 1 मीडियम साइज का कटा हुआ बारीक प्याज। इसके बाद हम लेंगे 2 छोटे साइज के कटे हुए बारीक टमाटर और इसके बाद में हम लेंगे 1 स्मॉल साइज की मोज़रेला चीज़ की क्यूब जो कि मैंने बारीक कट कर ली है। 2 टेबलस्पून लेंगे कुकिंग ऑयल, 1 टीस्पून लेंगे टमाटो सॉस और 1 टीस्पून लेंगे काली मिर्च पाउडर, 1 टीस्पून लेंगे बारीक कटा हुआ अदरक या फिर आप इसको ग्रेट भी कर सकते हैं। 4 से 5 लहसुन की कलियां लेंगे बारीक कटी हुई, आप ग्रेट भी कर सकते हैं। हाफ टी स्पून लेंगे लाल मिर्च पाउडर, नमक लेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। मैक्रोनी को बॉयल करने में भी यूज़ में करेंगे और मैक्रोनी में डालने में भी। 1 हरी मिर्च लेंगे बारीक कटी हुई, 3 कप पानी लेंगे। चलिए तो सबसे पहले मैक्रोनी को हम बॉयल कर लेते हैं। उसके लिए लेंगे एक पैन में हम डालेंगे 3 कप पानी। 1 कप मैक्रोनी के हिसाब से हम 3 कप पानी ऐड करेंगे और हाई फ्लेम रखा है मैंने। पानी को जब अच्छे से बॉयल आ जाए, ये देखिए इस तरीके से जब बॉयल आ जाए पानी में, हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक थोड़ा सा ज़्यादा ही लेना है हमें, क्योंकि जब हम मैक्रोनी को बॉयल करते हैं तो थोड़ा सा नमक ज़्यादा ही रखना चाहिए। अब हम मैक्रोनी भी ऐड कर देंगे और इस तरह से चलाते रहेंगे बीच बीच में, कहीं मैक्रोनी नीचे ना लग जाए। और मैक्रोनी को ओवर कुक नहीं करना है। मैं आपको बता दूंगी इसकी पहचान कि किस तरह से हम मैक्रोनी को बॉयल करते हैं, क्योंकि मैक्रोनी जब हम बनाते हैं तो उसमें जो मेन रोल होता है वो मैक्रोनी का ही होता है कि किस तरह से हमने मैक्रोनी को बॉयल किया है। तो ये देखिए अब इस तरह से काफ़ी पानी उबलने लगा है, मैक्रोनी भी उबलने लगी है। तो इसको उबलने दीजिए, उबलने के लिए छोड़ दीजिए हाई फ्लेम पर ही। तो करीब 10 मिनट हो गई है मैक्रोनी को उबलते उबलते और अब आप देख सकते हैं मैक्रोनी का जो कलर है वो वाइट हो चुका है और मैक्रोनी फूल भी चुकी है। तो गैस ऑफ कर देते हैं और इसको हम छान लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसको एक बर्तन में छान लिया है। इसके ऊपर ठंडा पानी नहीं डालना है, ऐसे ही सिंपल छानना है। और अब आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं इसको तोड़कर दिखाती हूँ कि अंदर से हल्की सी वाइट है। तो इसका मतलब हमारी जो मैक्रोनी बॉयल हुई है वो ओवर कुक नहीं हुई है, बिल्कुल परफेक्ट बॉयल हुई है। तो चलिए अब हम मैक्रोनी बनाना स्टार्ट करते हैं। उसके लिए लेंगे हम एक पैन जब गर्म हो जाए तो हम इसमें कुकिंग ऑयल ऐड कर देंगे। मैंने अभी हाई फ्लेम रखा है। लहसुन डाल देंगे, आप चाहे तो लहसुन को ग्रेट भी कर सकते हैं, अदरक भी ऐड कर देंगे और कुछ सेकंड्स के लिए हम इनको भून लेंगे। तो अब हम इसके बाद में प्याज भी ऐड कर देंगे और लहसुन और अदरक को मैंने 30 सेकंड के लिए सौटे किया था। प्याज भी हम थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट हो जाए प्याज, तब तक ही हमें प्याज को सौटे करना है। जब प्याज ट्रांसपेरेंट हो जाए अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे टमाटर, थोड़ा सा खट्टापन देने के लिए, और इनको अच्छे से मैश कर लेंगे। स्पैचुला से हमें टमाटर को अच्छे से मैश करना है। मैक्रोनी के अंदर टमाटर के पीसेस नहीं दिखने चाहिए, इसलिए स्पैचुला से अच्छे से मैश कर दें या फिर आप टमाटर प्योरे का भी यूज़ कर सकते हैं। साथ में हरी मिर्च भी हम ऐड कर देंगे और अच्छे से हमें टमाटर को मैश करना है और अच्छे से जब ऑयल छोड़ दे टमाटर तब तक हमें भूनना है। अब आप देख सकते हैं टमाटर ने ऑयल छोड़ दिया है, तो नमक ऐड कर देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। बस ये ध्यान रखना है मैक्रोनी को जब हमने बॉयल किया था तो नमक का यूज़ किया था। काली मिर्च पाउडर भी ऐड कर देंगे और ध्यान रहे काली मिर्च पाउडर जो है यहाँ पर मेन इंग्रेडिएंट है मैक्रोनी को अच्छा बनाने के लिए, तो इसको डालना ना भूलें। लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे और इन सबको अच्छे से हम भून लेंगे कुछ सेकंड्स के लिए। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं मसाले अच्छे से भुन चुके हैं, तो मैक्रोनी को हम ऐड कर देते हैं। मैक्रोनी को आप पहले थोड़ा सा ठंडा कर लीजिए, उसके बाद में ही मसालों के अंदर ऐड कीजिए। तो इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद में अब मैक्रोनी को लजीज बनाने के लिए हम इसके अंदर ऐड करेंगे चीज़
और चीज़ को मैंने यहाँ पर छोटे पीसेस में कट किया है। आप चाहे तो चीज़ को ग्रेट भी कर सकते हैं। अच्छे से इन सब को मिक्स कर लेंगे। अब थोड़ा सा टेस्ट को बैलेंस करने के लिए हम इसके अंदर ऐड करेंगे टमाटो सॉस और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तब तक मिक्स करेंगे जब तक कि चीज़ अच्छे से मेल्ट ना हो जाए। हमारा डिलीशियस मैक्रोनी बनकर तैयार है। गैस ऑफ कर देते हैं और इसको हम एक बाउल में सर्व करते हैं। तो मैक्रोनी को मैंने यहाँ पर एक बाउल में सर्व कर लिया है और कितना डिलीशियस, कितना लजीज हमारा मैक्रोनी तैयार हुआ है। आप चाहे तो ऊपर से इस तरह से चीज़ को ग्रेट कर सकते हैं या फिर आप हरे धनिये से भी गार्निश कर सकते हैं। तो ये रहा हमारा मैक्रोनी। और अगर आपको आज की मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दीजिए। मैं मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।